रामायण में गिलहरी की कहानी काफ़ी प्रसिद्ध है। देवी सीता को हरण करके रावण उन्हें लंका ले गया। हनुमान जी समुद्र लांघ कर लंका गए और माता सीता का पता लगाकर लौटे। भगवान श्री राम माता सीता को रावण के कैद से छुड़ाने के लिए अविलंब लंका जाना चाहते थे। एक बाधा थी, लंका चारों ओर से पानी से घिरा था। समुद्र पर नल नील की अगुवाई से सेतु का निर्माण होने लगा। सेतु बनाने के लिए पूरी सेना पत्थर पर भगवान श्री राम का नाम लिखकर समुद्र में डालती थी। पत्थरों पर भगवान राम का नाम लिखने से वे समुद्र में डूबने के बजाय तैरने लगते थे। ये देखकर सभी वानर खुश हो जाते थे और तेजी से पुल बनाने के लिए समुद्र में पत्थर डालने लगते हैं। भगवान राम सेना का उत्साह देख, समर्पण और पुल बनाने का जुनून देखकर बहुत खुश हो रहे थे। उस समय वहाँ एक गिलहरी भी थी जो मुंह में कंकड़ पकड़कर नदी में डालती थी। उसे ऐसा करते हुए एक वानर को देख रहा था। वानर द्वारा गिलहरी का उपहास। वानर गिलहरी को देखकर हंसने लगा। वानर ने कहा, हे छोटी गिलहरी, तुम यहाँ से दूर रहो, कहीं तुम इन पत्थरों में दब न जाना और समुद्र में डूब न जाओ। तुम बेकार में ये सब कर रही हो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, चलो भागो यहाँ से। ये सुनकर अन्य वानर भी गिलहरी का मजाक उड़ाने लगे। ऐसी बातों को सुनकर गिलहरी बहुत दुखी हो गई। प्रभु श्री राम दूर से ये सब देख रहे थे। गिलहरी की नज़र भगवान राम पर पड़ी और वह रोते हुए उनके पास आई। प्रभु श्री राम से वानरों की शिकायत। परेशान गिलहरी ने श्री राम से वानरों की शिकायत की। तब भगवान राम ने खड़े होकर वानर सेना को दिखाया कि कैसे गिलहरी द्वारा लाए गए छोटे छोटे कंकड़ पत्थरों ने बड़े पत्थरों के बीच में जाकर उन्हें कैसे जोड़ दिया। वानर सेना के सदस्यों की तरह गिलहरी भी पुल बनाने में योगदान दे रही थी। प्रभु श्री राम का आशीर्वाद। उसके बाद भगवान राम ने प्यार से गिलहरी को अपने हाथों में उठाया। श्री राम ने गिलहरी की काम की प्रशंसा करते हुए प्यार से उसकी पीठ पर हाथ फेरा। भगवान ने गिलहरी के छोटे से शरीर पर अपनी उंगलियों के निशान छोड़ दिए। तब ये माना जाता है कि गिलहरियों के शरीर पर मौजूद सफ़ेद धारियाँ भगवान राम की उंगलियों के निशान है। ये भी राम सेतु बनने में गिलहरी की कहानी। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय हरि लिखना बिल्कुल ना भूलना। राधे राधे।